अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो आज अपने कुछ फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट पर बना रहा हूँ। जिस तरह का आजकल मौसम चल रहा है, ठंडा गरम, हर बंदे को ज़ुकाम खांसी गला ख़राब बुखार, इस तरह के मामला चल रहे हैं। तो आज मैं आपको वो मेडिसिन बताऊँगा कि जिससे जो आजकल डॉक्टर लिख कर दे रहे हैं कि अगर आपको जस्ट बुखार है तो उसमें आपको कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए। अगर आपको बुखार खांसी ज़ुकाम गला ख़राब है तो उसमें आपको कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए। तो आज हम इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे और हमारी कंप्लीट वीडियो देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो जनाब, अगर आपको जस्ट बुखार है तो उसमें आप ये पैनाडोल एक्स्ट्रा ले सकते हैं। दिन में 3 टाइम लेनी होती है, सुबह दोपहर और शाम को खाने के बाद लेनी होती है। अगर आपको पैनाडोल एक्स्ट्रा से फ़ायदा नहीं हो रहा तो फिर आप जो है इसके साथ सिप्रोफ्लॉक्सिसिन ले सकते हैं। तो आप इसके साथ ये सिप्रोफ्लॉक्सिसिन ले सकते हैं जो कि हमारे पास नोविडेट के नाम से है। मतलब पैनाडोल एक्स्ट्रा प्लस सिप्रोफ्लॉक्सिसिन, ये जस्ट बुखार में आपको लेनी है। अगर आपको 100 या 102 बुखार है तो उसमें आप ये टैबलेट ले सकते हैं। नोविडेट आपको सुबह और रात को लेनी होती है, जबकि पैनाडोल एक्स्ट्रा सुबह दोपहर और रात को लेनी होती है। 3 दिन लेनी होती है, आपने 3 दिन का कोर्स करना है। ये तो हो गया जस्ट बुखार का। अगर आपको बुखार के साथ खांसी ज़ुकाम, गला ख़राब, शदीद गला ख़राब है तो उसमें आप कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले हमारे पास ये है फिक्सिड, जो कि एंटी एलर्जी है। फिक्सिड 60 mg आप ये ले सकते हैं। साथ में आप लिफ्लॉक्स ले सकते हैं 250 mg के अंदर। और साथ में आप ये पोस्टान 4 भी ले सकते हैं जो कि बुखार और जिस्म दर्द में काम आती है। लेकिन इसका कोर्स आपने कंप्लीट करना है 3 से 5 दिन का। वैसे तो ये मेडिसिन लेने से इंशाल्लाह आपको एक दिन में आराम मिल जाएगा। अगर आपको आराम नहीं मिलता तो आपने लगातार 3 दिन ये मेडिसिन लेनी होती है। अगर आप सोच रहे होंगे कि अगर आराम ना मिले तो फिर हमें क्या करना चाहिए, तो आप सिंपली डोज बढ़ा दें। जैसे कि लिवोफ्लॉक्सिन 250 है तो आप 500 कर दें। फिक्सड 60 mg में ले रहे हैं तो आप 120 mg कर दें। तो इस तरह से आप डोज बढ़ा सकते हैं। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। लेकिन मेरा मशवरा यही है कि आप जो है डॉक्टर से कंसल्ट करें इस मामले में। अगर डॉक्टर के पास नहीं जा रहे, आप मेरी वीडियो को देखकर मेडिसिन लेना चाह रहे हैं तो आप ठीक है ले लें, इससे कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन मेरा मशवरा है कि आपने 3 दिन का कोर्स करना है एनी हाउ। एंटीबायोटिक का क्या होता है और एंटी एलर्जी का क्या होता है, ये आपने सुबह लेनी होती है नाश्ते के बाद और रात को लेनी होती है खाने के बाद, मतलब बेड टाइम पर जाने से पहले। और पैनाडोल या पोस्टान फोर्ड का क्या करना है, ये आपने 3 टाइम लेना है, सुबह दोपहर और रात को खाने के बाद। बाकी एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जी का मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपको बता दिया था कि एंटीबायोटिक किस तरह से काम करती है हमारी बॉडी में और एंटी एलर्जी वो किस तरह से काम करती है हमारी बॉडी में। तो आज आप लोगों को सिर्फ बताने का मकसद ये था कि आपको अगर आजकल जो मौसम चल रहा है उस हिसाब से जो बुखार वगैरह हो रहा है उसमें आपने क्या लेना है, तो उसमें आप ये वाली मेडिसिन ले सकते हैं। इंशाल्लाह आपको बहुत आराम मिलेगा इससे। आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी हर वीडियो को लाइक शेयर, और अगर हमारी वीडियो के मुतालिक अगर आपको कुछ पूछना है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।